સુરતની સિંગણપુર પોલીસે મહિલાની પજવણી કરતાં નકલી સીબીઆઈ ઇન્સ્પેક્ટરને પાટણ ખાતેથી ઝડપી પાડ્યો છે સુરતની મહિલા જ્યાં જતી ત્યાંના ફોટા મોકલતો અને રેકી કરતા આરોપી તરુણને પોલીસે ઝડપી પાડ્યો છે તો આરોપીએ અલથાણ ખાતેના એટલાન્ટા શોપિંગમાં કોન્ફિડેન્શિયલ ઇન્વેસ્ટિગેશન એન્ડ ડિટેક્ટિવ એજન્સી દ્વારા આ જાસૂસી કરાવવામાં આવતી હતી આ સેન્ટર ચલાવતા અજય રાય માટે કામ કરતો હતો અને એક દિવસના એક હજાર રૂપિયા લેખે આ મહિલાનો પીછો કરી

पॉलिटिशियन मेकर हूं और मैं फाइनेंस का बिजनेस करता हूँ मेरी अच्छी खासी इनकम है अच्छी खासी प्रॉपर्टी ऐसी लालच दे के उन्होंने मेरे साथ बातचीत की और अगर मैं बातचीत नहीं करती थी तो वो मेरे घर पे पुलिस भेजते थे सौ नंबर से कि तात्कालिक जाइए आप वहां से वो फोन चालू करिए ऐसे वैसे मेरे बच्चों की ऑफिस पे मेरा बेटा बड़ा बेटा बाईस साल का है वो सूरत में जो भी करता है हीरे में वहां भी उसने पुलिस भिजवाई मेरे सगो के यहाँ पुलिस भराई और गांधीनगर से राठौड़ बोलता हूँ पीएम राठौड़ करके और ऐसे करके सारे अलग अलग नेताओं के नाम लेके वो सबको डराता है और धमकाता है कि अगर आपने शादी नहीं की मेरे साथ तो मैं आपके सगो का ये कर दूंगा मेरा भाई और मेरे भाभी लंदन रहते उनका वीजा कैंसिल कराऊंगा ड्रग के केस में फंसाऊंगा यहाँ तक की सारी धमकियां उसने मुझे दी है ये आदमी कौन है और आपके कॉन्टेक्ट में कब आया और कितने साम, कितने टाइम से हैरान ये आदमी का नाम है तरुण ब्रह्मट पाटन का रहवासी है और तीन जुलाई से वो मेरे कॉन्टेक्ट में आया है तब से लगन के मैरिज के पर्पज ही वो मेरे कॉन्टेक्ट में आया था और तब से लगातार डेढ़ महीने तक जबरदस्ती मेरे साथ शादी करने के लिए ये सब इसने किया है अगर शादी की ना बोलती हूँ तो वो मेरे भाई भाभी का वीजा कैंसिल करवा देंगे ड्रग्स केस में फंसेंगे ऐसा बोल रहे हैं मुझे